वेलकम बैक गाइस। आज हम शूटिंग कर रहे हैं आउटडोर, क्योंकि यहाँ ऑस्ट्रेलिया में अभी अभी विंटर्स ख़त्म हुई हैं और स्प्रिंग शुरू हुआ है। स्प्रिंग का मतलब बारबेक्यूज़। स्प्रिंग में दो चीज़ें करते हैं यहाँ पे लोग। एक तो जो विंटर्स में गार्डन ख़राब हुए होते हैं उन्हें पीछे बैकयार्ड में गार्डनिंग का काफ़ी सीज़न शुरू होता है। यहाँ पे कई चीज़ें लोग गार्डन में उगाते हैं, इसलिए मैंने आपको पीछे का गार्डन नहीं दिखाया, क्योंकि विंटर्स में जो ख़राब हुआ होता है, वीड्स वगैरह काफ़ी होते हैं, तो वो सब स्प्रिंग इस टाइम में लोग करना शुरू करते हैं। और दूसरी चीज़ है बारबेक्यूज़। बारबेक्यूज़ का मतलब मेरी फेवरेट डिश लैम सीख कबाब। लैम सीख कबाब एक ऐसी चीज़ है जिसके सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। ये यहाँ पे लोग हम लोग काफ़ी बनाते हैं स्प्रिंग में, और आज हम आपको यही डिश बनाना सिखाएंगे। बहुत ही इजी है, वेरी माउथ वाटरिंग, और जो खाता है वो उसको पसंद आती ही आती है। तो चलिए इंग्रेडिएंट से शुरू करते हैं। गाइस, इसके इंग्रेडिएंट्स हमने दो पार्ट्स में बांटे हैं। पहले इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो लैम मिंस का मिक्सचर बनाने में हम यूज़ करेंगे, सिर्फ मैं आपको वो बताऊँगा। उसके बाद हम इसके साथ एक हरी चटनी बनाएंगे जो कि लैम के साथ काफ़ी अच्छी लगती है। जब वो चटनी बनाएंगे तो उसके इंग्रेडिएंट्स अलग से बताऊंगा, ताकि मिक्स ना हो और ऐसा आसान लगे। तो अभी हम पहले लैम मिंस के मिक्सचर से शुरू करते हैं। और सबसे पहले आपने क्या करना है, एक पेस्ट बना लेना है। इसमें हमने खाली एक मीडियम अनियन लिया है, 2 क्लोव्स ऑफ गार्लिक, 2 इंच अदरक का टुकड़ा, 2-3 हरी मिर्ची चॉप्ड की हुई और एक छोटा कोरिएंडर का बोल। इन सबको ब्लेंडर में क्रश कर लेना, इसका ऐसा पेस्ट बना लेना। मसाले 6-7 ही हैं, बड़े आसान हैं। हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला, हाफ़ टेबल स्पून रेड चिली पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून चिली फ्लेक्स, जायफल या नटमेग थोड़ा कम रखना है, 1 टीस्पून, कोरिएंडर पाउडर हाफ़ टेबल स्पून, क्यूमिन पाउडर हाफ़ टी स्पून, और सॉल्ट स्वाद अनुसार डाल लेना। हमने यहाँ पे 1 टेबल स्पून लिया है। अब हम इसका सारा मिक्स करके मिक्सचर बनाएंगे और उसको सीखों पर लगाएंगे, तब हमें इस ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब हम इसका मिक्सचर बनाना शुरू करते हैं। कुछ लोग इसमें आटा भी डालते हैं ब्लेंड करने के लिए, बाइंड करने के लिए, सॉरी, ब्लेंड करने के लिए नहीं। उसकी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके कबाब बड़े सॉफ्ट बन रहे हैं, सीखों पे नहीं चिपक रहे, तो एक छोटा बॉल आटे का भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं आपको दूसरा तरीका भी बता दूंगा जिससे कि वो ईज़िली बाइंड हो जाएंगे बिना आटे के भी। लो जी, ये हो गया तैयार हमारा गाजर का हलवा विद कोरिएंडर। अब हम इसको सीखों पे लगाएंगे। ये हमने थोड़ा सा ऑयल हाथों में ले लिया है। अब हम इसमें यूँ थोड़ा सा मिंस लेके विल पुट देम इन द सीख, वो इस तरीके से चिपका लेना है। अभी अगर थोड़े नहीं भी चिपक रहे, नो प्रॉब्लम, क्योंकि इसमें ऑयल लगा हुआ है। तो हम इसको क्या करेंगे, सीखों में लगाने के बाद रेफ्रिजरेट कर देंगे। उससे क्या होगा, ऑयल सॉलिडिफाई होगा और ये सीखों में आराम से चिपक जाएगा। सिर्फ 15-20 मिनट के लिए रेफ्रिजरेट कर देंगे फ्रिज में, और फिर ये आराम से चिपकना शुरू हो जाएंगे। तो अगर ये लूज़ बन रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, फ्रिज में डाल के जब निकलेंगे तब देखना। तो ये अब हमने सीखों में लगा लिया है मिंस। इसको हम ले जाके फ्रिज में रख देंगे, रेफ्रिजरेट करेंगे। मिंस के अंदर जो फैट होता है और जब हमने ऊपर से ऑयल लगाया है, फ्रिज के अंदर वो सॉलिडिफाई हो जाएगा, तो हमारा बाइंडिंग का काम करेगा। आपको जब अभी भी इट्स नॉट टू बैड, इतना कोई लूज़ नहीं बने हैं, लेकिन जब फ्रिज से निकाल के दिखाएंगे तो आप देखना कितना फ़र्क पड़ता है। इसको हम फ्रिज में रख देते हैं। इन मीनवाइल हम अपना बारबेक्यू गर्म करेंगे और इसकी हरी चटनी बना लेंगे। तो चलिए अब हरी चटनी के इंग्रेडिएंट से शुरू करते हैं। और चटनी के लिए हमने लिया है 1 कप कोरिएंडर, 2 टेबल स्पून योगर्ट या दही, 1 ग्रीन चिली चॉप्ड कर दी है, 2 भी कर सकते हैं आप, छोटी हो अगर तो, 1 टीस्पून लेमन जूस, हाफ़ टी स्पून नमक और हाफ़ टी स्पून रेड चिली पाउडर, और इसमें हम डालेंगे 1/4 कप पानी। इसकी बनेगी हमारी हरी चटनी। इन सबको डाल देना है मिक्सी में। कोरिएंडर, लेमन जूस, ग्रीन चिली, नमक, लाल मिर्ची, योगर्ट या दही, इंडिया में कर्ड भी कहते हैं इसे। लो हो गया जी आपका कर्ड, और क्या रह गया, पानी। ये बन गया भुर्ता। इसको अब हमने चटनी बना देनी है।
ये हमने करीबन आधा घंटा रखा फ्रिज में एंड यू कैन सी हाउ वेल बाइंड हो गए हैं, कितने अच्छी तरीके से, कोई लूज़ नहीं है अब। ये देखिए। सो ये भी आप एक तरीका कर सकते हैं। अब हमने क्या करना है, बारबेक्यू हमने गर्म कर लिया है, इस पर थोड़ा सा ऑयल स्प्रे करके इस पर अब बारबेक्यू करना शुरू करते हैं। सो अगर आपके पास बारबेक्यू नहीं है तो आप इसको ओवन में भी कर सकते हैं, ओवन में, किसी भी ग्रिल में, पैन में भी कर सकते हैं। मेन चीज़ इसके टेस्ट की है, स्पाइसेस की है, वो टेस्ट आएगा स्पाइसेस की वजह से। बाकी जैसे मर्जी मन करे साड़ लें फिर भी पक जाएंगे। ये लगा दिए कबाब। आई होप यू कैन हियर दैट सिजलिंग साउंड। इसका मतलब बारबेक्यू हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। इसको ऐसे पकाना है, धीरे धीरे 4 या 5 मिनट में पक जाएंगे और जैसे जैसे ब्राउन होते जाएं इसकी साइड चेंज करते रहना है। ये बने हैं कबाब, ये शक्ल निकल के आई है, बन इट्स लाइक डार्क ब्राउन लाइक दिस। ये हमारे कबाब पक चुके हैं। अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। मस्त सिजल कर रहे हैं। ग्रिलिंग इज़ गुड, इससे सारा फैट्स भी निकल जाता है। सो इट्स ऑल्सो हेल्दी वे ऑफ कुकिंग। पर जैसे मैंने बताया, अगर आपके पास बारबेक्यू नहीं है तो उसको ओवन में कर लो या पैन में कर लो, डजेंट मैटर, पकने से मतलब है। इसको आप सर्व कर सकते हैं प्याज, चटनी और नींबू। ये हमारी प्लेट जो है वो तैयार हो गई। लो जी। लैम्ब जो है बड़ा इट्स वेरी रिच इन आयरन, इसलिए इसके ऊपर नींबू निचोड़ा जाता है, विच इज़ विटामिन सी। विटामिन सी क्या करता है, आयरन को बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। अभी भी प्लेट में कुछ खाली खाली सा है, तो क्या करें। इसमें हम लगाते हैं अपनी फेमस रुमाली रोटी। अब कुछ बात बनी। ये तैयार हुआ है मील स्प्रिंग का, रुमाली रोटी, लैम्ब सीख कबाब। रुमाली रोटी का रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, हमारी ऑलरेडी वीडियो है तो कृपया उस पर देखिए। पतली बनती है ऐसे रुमाली रोटी। अनियंस बिल्कुल ही पतले काटे हुए, और चटनी तो आपने देखी ही है। तो इसका नेक्स्ट स्टेप जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं दिखाता हूँ क्या करना है। तो ये थे लैम्ब के सीख कबाब। आप मटन के भी बना सकते हैं। होपफुली आपको पसंद आए होंगे। जो मैं नेक्स्ट स्टेप बता रहा था बहुत ज़रूरी, वो ये है कि आपको रोटी को एक टुकड़ा ऐसे तोड़ना है, थोड़ा सा लैम्ब सीख कबाब लेना है, चटनी लगा लीजिए, चाहे तो प्याज लगा लीजिए, यूँ खाना है और उसके बाद बोलना है और क्या चाहिए ज़िंदगी में। लैम्ब सीख कबाब में नींबू है, चटनी है, प्याज है, रुमाली रोटी है, तो और क्या चाहिए ज़िंदगी में। ये बोलना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो टेस्ट नहीं आएगा। फिर कमेंट्स में मत लिखना कि आपने आपकी रेसिपी फॉलो करी और ऐसे नहीं बनी। जब तक ये नहीं बोलोगे लैम्ब का टेस्ट नहीं आएगा। तो इसलिए रेसिपी को पूरा फॉलो करना। और क्या चाहिए ज़िंदगी में, बहुत जल्द फिर हाजिर होंगे एक नई रेसिपी के साथ। फिर देखेंगे कि और ज़िंदगी में क्या चाहिए। तब तक के लिए एंजॉय योर लैम्ब सीख कबाब्स। सी यू लेटर।